So in this case, मैम प्लीज एक्सक्यूज किसने छेड़ा मेरी बहन को? क्या झंड लाइफ है यार, स्कूल के बच्चे बोलेंगे अब हमें। बोलो ना। ओए मोगली, चल दफा हो जा इत्थों। मैं फिर से पूछ रहा हूँ किसने छेड़ा मेरी बहन को? ए, चल निकल। तू यहीं रुक दीदी। Gotta get the